अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि आपने अपने बोया माइक या किसी भी किस्म के माइक्रोफोन को अपने OBS स्टूडियो के साथ कैसे अटैच करना है और इसमें मज़ीद क्या क्या सेटिंग करनी है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आपने सबसे पहले अपनी सेटिंग में आ जाना है। जैसे ही आप सेटिंग में आएंगे आपने यहाँ पे एडवांस ऑडियो प्रॉपर्टीज़ इस पे आ जाना है। जैसे ही आप एडवांस प्रॉपर्टीज़ इस पे आएंगे आपके पास यहाँ पे एक डेस्कटॉप ऑडियो का ऑप्शन आएगा, एक आएगा माइक का ऑप्शन। जो डेस्कटॉप ऑडियो का ऑप्शन आएगा इसमें आपने जो मॉनिटर है उसको ऑफ रखना है। उसके बाद जो नीचे माइक का ऑप्शन है आपने इस पे मॉनिटर एंड आउटपुट इसको आपने सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपने वापस बैक आ जाना है। जैसे ही आप बैक आएंगे आपने अगेन सेटिंग में आना है। जैसे ही आप सेटिंग में आएंगे इसके बाद आपने प्रॉपर्टीज़ पे आ जाना है। प्रॉपर्टीज़ पे आप आएंगे आपके पास यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा कि माइक्रोफोन अटैच करने का। अगर आपके पास माइक्रोफोन है तो आपने बोया का जो माइक है आपने इसको वो अटैच कर देना। अगर नहीं है तो कुछ भी नहीं है तो आपने इसको डिफ़ॉल्ट ही रहने देना है। हम इसको माइक्रोफोन नीचे इसको अटैच कर देते हैं। इसके बाद हम इसको वापस ओके कर देते हैं। इसके बाद हमने अगेन सेटिंग में आना है। जैसे ही हम सेटिंग में आएंगे हमारे पास यहाँ पे एक ये फिल्टर्स इसका ऑप्शन आएगा। इस पे आएंगे हम, ये इस पे 4 टैब आएंगे। ये मैंने पहले से ऐड किए होते, मैं आपको अगेन इसको डिलीट करके दोबारा ऐड करके बताता हूँ कि आपने इसको कैसे ऐड करना है। हम ये एक एक को अगेन डिलीट कर देते हैं। हम इसको भी हो चुका है ये डिलीट, इसको भी हम कर देते हैं इन दोनों को भी। जैसे ही हम इसको डिलीट कर देते हैं इन सबको, ये हमारे पास डिलीट हो चुके हैं। अब इसको हम अगेन आएंगे। अब यहाँ से हमारी मेन सेटिंग स्टार्ट होती है। सबसे पहले हमने इस पे प्लस के आइकन पे क्लिक करना है। यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट ऑप्शन आएंगे। हमने सबसे पहले इसमें नॉइज़ सेपरेशन इसको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही हम इसको सेलेक्ट करेंगे हमारे पास ये आ जाएगा, नॉइस मेथड आ जाएगा। आपके पास यहाँ पे मज़ीद दो ऑप्शन आएंगे। एक होगा जो फर्स्ट ऑप्शन होगा वो होगा डिफ़ॉल्ट ऑप्शन। एक सेकंड ऑप्शन आपके पास ये तब आएगा जब आपके पास ग्राफिक कार्ड वगैरह कुछ कोई चीज़ अटैच होगी। मैं आपको यही रिकमेंड कर रहा हूँ कि आपके पास जो फर्स्ट ऑप्शन है डिफ़ॉल्ट का वही आपने सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपने अगेन प्लस के आइकन पे क्लिक कर देना है। आपके पास नॉइस सेपरेशन हम इसको कर चुके हैं। उसके बाद आपने आ जाना है नॉइस गेट पे। जैसे ही आप नॉइस गेट पे आएंगे आपके पास यहाँ पे डिफरेंट 2 ऑप्शन आ जाएंगे। एक क्लोज थ्रेशोल्ड, एक है ओपन। आपने जो क्लोज थ्रेशोल्ड है इसको -32 पे ही रखना है, इसको कुछ नहीं करना। उसके बाद जो ओपन है आपने ये -26 है, आपने इसको -27 पे लेके आ जाना है। इसके बाद आप अगेन प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे। आपने यहाँ पे कंप्रेशर पे आ जाना है। जैसे ही आप कंप्रेशर पे आएंगे आपके पास यहाँ पे मज़ीद 2 ऑप्शन आएंगे, 3-4 ऑप्शन आएंगे। रेशो, थ्रेशोल्ड, अटैक। आपने इसमें किसी में भी चेंजिंग नहीं करनी है, सिर्फ और सिर्फ आपने आउटपुट गेंस इसको इसमें थोड़ी सी इसको -1 पे लेके आ जाना है या -80 पे लेके आ जाएं। इसके बाद आपने इसको गेन प्लस के आइकन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपने मज़ीद एक ऑप्शन रिमीटर ऑप्शन इसको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप इसको सेलेक्ट करेंगे आपके पास यहाँ आपने 2 ऑप्शन आएंगे मज़ीद। आपने सिर्फ और सिर्फ थ्रेशोल्ड जो है इसको सेलेक्ट कर लेना है, या ये यहाँ पे -6 पे होगा। आपने इसको -6 से लेके आके -7.40 या -7.60 के दरमियान ही रखना है, इसको मज़ीद चेंज नहीं करना है। हमारे पास यही मेन 4 बेसिक इसकी सेटिंग है। इसके बाद आपने इसकी कुछ भी सेटिंग नहीं करनी है, आपके पास यही सिर्फ बेसिक सेटिंग है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो या आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और आप हमारे चैनल को इन्फो पाक टेक को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।